हेलो दोस्तों, प्राइमेक्स चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक मोटर को वॉशिंग मशीन के अंदर ही किस तरीके से हम उसको डायरेक्ट चेक करें। जैसे कि कभी कभी आपके शॉप पे या आपकी वर्कशॉप पे या आपके किसी भी कंप्लेंट में कोई ऐसी दिक्कत आती है, कस्टमर कहता है कि हमारी वॉशिंग मशीन का जो स्पिनर है वो नहीं चल रहा है। कई मुझे ऐसे कमेंट भी आए हैं जो कि कुछ बंदों ने मेरे से सवाल किया था कि सर स्पिन मोटर नहीं चल रही है तो वो किस तरीके से हम उसको चेक करें। तो आज उन्हीं का सब व्यूअर्स का सब टोटल आंसर इस वीडियो में मैं उनको देने जा रहा हूँ। उसमें दोस्तों होता क्या है, जैसे कि सपोज करो कि आपके पास कोई कंप्लेंट आई और वो बोल रहा है कि मेरा जो वॉश है वो तो सही काम कर रहा है लेकिन जो मेरा स्पिन है वो मेरा काम नहीं कर रहा है। तो सबसे पहले आप खुद अपने आप को सेटिस्फाई करेंगे। तो वो कैसे करेंगे? तो सबसे पहले आप मोटर का जो तार है, जो कि ये मेन प्लग है जो वॉशिंग मशीन का ही है, वो लगाएंगे। उसके बाद स्विच ऑन करेंगे। फिर आप देखेंगे कौन सा पार्ट्स नहीं चल रहा है। तो सबसे पहले मैं वॉश को चला के देखता हूँ। तो वॉश हमारा जो है सही काम कर रहा है और स्पिन जो है वो हमारा कस्टमर के मुताबिक काम नहीं कर रहा है, जो कि उसके अंदर से घूं घूं टाइप की आवाज़ आ रही है। लेकिन ये स्पिनर ठीक है, आप देखेंगे ये चल रहा है। लेकिन मैं ख़राब की बात कर रहा हूँ। अगर मोटर के अंदर घूं घूं टाइप की आवाज़ आती है तो आप देखेंगे या तो उसके ब्रेक्स जो होते हैं वो लगे हुए हैं या फिर आपकी जो वॉशिंग मशीन की जो मोटर है वो ख़राब है। अगर घूं घूं टाइप की आवाज़ आ रही है तो सबसे पहले आप अपने आप को सेटिस्फाई करेंगे कि मोटर के अंदर आवाज़ साउंड आ रही है या नहीं आ रही है। अगर साउंड नहीं आ रही है तो उसका कई रीज़न हो सकते हैं। टाइमर ख़राब हो सकता है, सेफ्टी स्विच ख़राब हो सकता है एंड उसका जो वायर है वो भी ख़राब हो सकता है, जो कि कभी कभी चूहे हमारे तार काट देते हैं, जिसकी वजह से आधी मोटर चलती है, मतलब कि आधा पार्ट चलता है और आधा नहीं चलता है। तो कई कारण होते हैं। सबसे पहले आप अपने आप को सेटिस्फाई कीजिए कि हमें करना क्या है। तो सबसे पहले आप मेन प्लग लगा के सब कुछ चेक कर लीजिएगा कि क्या दिक्कत आ रही है। उसके बाद सपोज कर लीजिए कि आपकी जो मोटर है, वॉश मोटर या स्पिन मोटर घूं घूं टाइप की कर रही है। ज़्यादातर घूं घूं टाइप की जो दिक्कत आती है वो हमारी स्पिन मोटर में ही आती है, जो हमारी घूं घूं करती है और हमारी वर्क नहीं करती है। तो कभी कभी कंडेंसर की वजह से भी ये दिक्कत आ जाती है, जिसकी वजह से कंडेंसर ख़राब होने की वजह से लोड भी नहीं उठा पाती है और हमारी जो मोटर है वो घूं घूं करती रहती है और कस्टमर को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है और आप भी थोड़े से कंफ्यूज हो जाते होंगे इस प्रॉब्लम से। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं आपको पूरा टोटल देने वाला हूँ और किस तरीके से हम मोटर को डायरेक्ट चेक करते हैं और किस तरीके से हम उसकी मेंस अगर और कंडेंसर के तार टोटल मैं इसमें इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो जैसे कि आप बैक साइड में जाएंगे, जो मैंने ऑलरेडी पूरा इसका जो पीछे का कवर है वो पूरा खोल लिया है और इसमें मैं पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा। तो दोस्तों आप देखेंगे एक बैक साइड है जिसमें सारे कनेक्शन वगैरह, कंडेंसर वगैरह दोनों मोटर हमें दिखाई दे रही हैं अच्छी तरीके से। और सपोज कर लीजिए कि आपकी जो स्पिन मोटर है वो घूं घूं टाइप की कर रही है, तो हम उसको कैसे सेटिस्फाई करेंगे कि ये ख़राब है या सही है। तो सबसे पहले अगर कभी भी आपकी मोटर में दिक्कत आती है घूं घूं टाइप की, तो सबसे पहले आप जो ब्रेक्स हैं, ये जो ब्रेक्स हैं इनको आप खींच के देख लीजिए कि ये कहीं ऐसा तो नहीं कि ये ब्रेक्स हमारा यहाँ से टूट गया हो। ये रस्सी होती है, ये ब्रेक्स कभी कभी टूट जाता है और वॉशिंग मशीन की जो मोटर का जो पुली होती है उस पर ये अड़ जाती है, जिसकी वजह से मोटर को ये चलने नहीं देता है। चाहे कितना भी आप करंट दे देंगे, अगर ये जो ब्रेक्स है अगर ये लगा हुआ तो मोटर हमारी वर्क नहीं करेगी। तो ये भी एक कारण होता है। सबसे पहले आप इसको ब्रेक्स को हमें चेक कर लेने कि ये हमारा काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो उसके बाद ये चेक करने के बाद हमें अगर फिर भी यही दिक्कत आती है तो हम इसको चेक करेंगे डायरेक्ट। तो डायरेक्ट किस तरीके से चेक करते हैं आइए जान लेते हैं। तो सबसे पहले आप इसका जो मेन प्लग है उसको हटा लीजिए, जिससे कि आपको शॉक ना लग पाए। उसके बाद हमने ये कंडेंसर इसको अलग कर लेना है। अलग करने के बाद आप देखेंगे कि ये जो 3 तार हैं, हमें इन 3 तारों को देखना है कि कौन से कहाँ पे लगे हुए हैं। तो आप देखेंगे तो एक तो ये रहा हमारा जोड़ और एक हमारा ये रहा और एक हमारा ये रहा। ये तीनों जो तार हैं हमारे ये मोटर के आ रहे हैं। तो इनको हमें सबको अलग कर लेना है तीनों को। आप चाहो तो पहचान के लिए इस तरीके से काट भी सकते हो, जिससे कि आपको बाद में लगाने में दिक्कत ना हो। तो हम इसको अलग करेंगे क्योंकि ऑलरेडी मैं इसको अलग करके जोड़ लगा चुका हूँ, जिससे कि आपका टाइम बचा रहे। उसके बाद हम इसको अलग करते हैं। ये तार हमारा एक अलग हुआ
और उसके बाद ये एक कट लगा हुआ है, इसको हम अलग करते हैं और हम इसको अलग करते हैं। तो ये मैंने अलग यहाँ से भी कर सकता था मैं, लेकिन अगर यहाँ से थोड़ी सी कंफ्यूजन हो जाती, जिससे कि 3 तार हैं हमारे, तो इसमें हमें लगाने में थोड़ी कंफ्यूजन हो सकती थी, इसलिए मैंने यहाँ से इसको और इसको यहाँ से बीच में से काट दिया है, जिससे कि मैं बाद में इसको आसानी से लगा सकूँ, जिससे कि पहचान मेरी रहे कि ये तार यहाँ से कटा हुआ है। तो उसके बाद हम देखेंगे कि तीनों तार ये हमारे ऑलरेडी मैंने काट दिए हैं। उसके बाद हमें ध्यान रखना है कि हमारी ये जो मेन है, कॉमन है, वो कौन सी है। पिछली वीडियो में बना चुका हूँ इस बारे में कि मेन को हम किस तरीके से, कॉमन को हम किस तरीके से पहचाने। तो अगर आपने वो वीडियो मेरी नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन लिंक है, आप वहां से जाके देख। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये हमारी कॉमन है। कॉमन पे हमारा डायरेक्ट करंट जाता है और इन पे हमारे दोनों पे हमारे कंडेंसर के तार लगते हैं। तो एक अलग कंडेंसर लीजिए, इस कंडेंसर का यूज मत कीजिए। उसके बाद हम दूसरा एक कंडेंसर लेंगे स्पिन के लिए, 4 MFD का कंडेंसर लेंगे, जो हम इसको चेक करेंगे कि किस तरीके से ये हमारी वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। तो उसके बाद हम इस पर कंडेंसर लगाएंगे, उसके बाद दूसरे पे कंडेंसर लगाएंगे। तो आप देखेंगे कि ये हमारी कॉमन थी, तो कॉमन हमारी ये रही, और इस दोनों पे जो हमारे 2 तार है हमारे, इन पे कंडेंसर लग चुका है। तो अब हमें करंट किस किस पे देना है, तो आप देखेंगे करंट हम जो देंगे, तो आप जो देखेंगे, तो आपने जो यहाँ से जो तार काटा था, जिसपे कि 3 तार हों, जो हमारी स्पिन पे से जो तार आ रहे थे, तो ये हमारे एक तार यहाँ पे आ रहा था और एक तार हमारा यहाँ पे आ रहा था। तो ये जो हमारा एक ज्वाइंट होता है सिंगल वाला, तो इसको हमें छोड़ देना है, और इस पे जो हमारा इस पे जो 3 तार हैं उस पे हमें करंट देना होता है, वो रहा ये। अब आप सोचेंगे, थोड़े से कंफ्यूज भी हो रहे होंगे, तो उसका मैं एक थोड़ा सा आसान और कर देता हूँ। तो आप लीजिए डायरेक्ट तार। अगर आप कहीं पे भी वर्क करने जा रहे हैं, रिपेयर करने जा रहे हैं, तो आप एक छोटा सा बोर्ड जरूर रखिए, क्योंकि हर घर में एक्सटेंशन बोर्ड अवेलेबल नहीं होता है। तो उसके बाद इसमें हमारा डायरेक्ट करंट है, कोई इसमें सीरीज नहीं है, चाहो तो आप सीरीज पे भी चेक कर सकते हैं, लेकिन इसमें हमारा डायरेक्ट करंट है। तो हम इस पे लगाएंगे डायरेक्ट करंट, जो कि ये रही हमारी कॉमन। तो कॉमन पे हम बांध देंगे एक तार, जो कि इस पे हम दूसरा तार नहीं देंगे। ये हमारा रहा कॉमन तार, और अब लगाएंगे हम डायरेक्ट। अब डायरेक्ट लगाने के बाद स्विच कर देंगे हम ऑन। तो ये रही दोस्तों हमारी कॉमन, और ये लगा रहे हैं हम इसको डायरेक्ट। अब उसके बाद जब आप करंट देंगे, तो आप किसी पे भी करंट दे सकते हो। तो ये देखिए, किसी पे भी करंट दे दीजिए आप। तो अगर आपकी मोटर यहाँ से डायरेक्ट चेक करने के बाद अगर आपकी मोटर वर्क करती है, तो समझ लीजिए कि आपकी जो मोटर है वो ठीक है। अगर वर्क नहीं करती है इस टाइप से, अगर आपकी मोटर ख़राब होगी, तो यहाँ से इसको हम नया कंडेंसर लगा के और डायरेक्ट अगर चेक करते हैं, वो नहीं चलती है, घूंघू फिर भी अगर घूंघू करती है, तो आपकी मोटर 100% ख़राब है, जिससे कि आप कस्टमर को बता सकते हैं 100% कि सर आपकी जो मोटर है वो ख़राब है। कभी कभी क्या होता है, हम सेटिस्फाई नहीं हो पाते हैं, कंफ्यूजन रहती है कि मोटर ख़राब है या नहीं है। तो इस तरीके से आप उसको पहचान सकते हैं और जान सकते हैं कि हमारी मोटर ख़राब है। जब भी आप कंडेंसर यूज करें स्पिन के अंदर, तो 4 MFD से लेकर 3.25 का आप यूज़ कर सकते हैं। और इसी तरीके से मैं इसको तार हटा देता हूँ, और इसी तरीके से आप बोश जो मोटर है, इसी तरीके से आप बोश मोटर के तार जो मेन है उस पर आप पहला तार देंगे, और उसके बाद हम कंडेंसर जो होगा, हम कंडेंसर पे दूसरा कंडेंसर लगा के 10 का कंडेंसर, 6 का कंडेंसर आप यहाँ लगा के इसको भी इसी तरीके से चेक कर सकते, जिससे कि ये होगा कि आप खुद सेटिस्फाई हो जाएंगे कि हाँ मोटर ख़राब है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि दूसरा मिस्त्री आता है और वो कमी दूर करके और कुछ और बताता है, और आप कुछ और बता देते हैं। तो इससे क्या होता है, कस्टमर आपका टूट जाएगा, और उससे सेटिस्फाई भी आप भी नहीं होंगे और कस्टमर भी नहीं हो पाएगा। और सपोज कर लीजिए कि आपकी जो मोटर है डायरेक्ट चेक करने पे हमारी मोटर चल रही है, लेकिन हम जैसे ही उसके टाइमर वाले तार लगाते हैं, तो मोटर हमारी वर्क नहीं करती है। तो अगर ऐसी कभी भी आपके साथ कंडीशन आए, तो आप देखेंगे कि वायरिंग खराब हो सकती है आपकी, या फिर आपका टाइमर खराब हो सकता है, या आपका जो सेफ्टी स्विच है वो भी खराब हो सकता है। तो अगर आपकी मोटर डायरेक्ट चल रही है, तो आप सीधा ऊपर चेक कीजिए, या आप कभी कभी क्या होता है, चूहे जो होते हैं वो वायरिंग को काट देते हैं, जिससे कि आधा हमारा पोर्शन चलता है और आधा पोर्शन हमारा नहीं चलता है।
तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो समझ आई होगी, और जो भी आप इस बारे में कमेंट कर रहे थे कि सर हमें डायरेक्ट चेक करना बताइए, तो आपको समझ भी आ गया होगा डायरेक्ट मोटर को किस तरीके से चेक करते हैं। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों तुरंत कर लीजिए, और इसी तरीके से नई से नई अपडेट में लेके आता रहता हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। ओके, बाय बाय।